एक नए वीडियो में आपका स्वागत है। तो आप देख सकते हैं ये गीगाबाइट का 310 M.2.0 वाला मदरबोर्ड है, जिसमें कोर i5 का 8 जनरेशन हम लोग बिठाने वाले हैं और इसे हम असेंबल करने वाले हैं। तो सबसे पहले कंपोनेंट देख लेते हैं। ये मदरबोर्ड है गीगाबाइट का और ये मेरे पास कोर्सर की DDR4 3200 मेगाहर्ट्ज़ की 8 GB रैम है, जो इस सिस्टम को चलाने के लिए इनफ है। और ये मेरे पास देख रहे हैं EVM की 256 Gen 3 और Gen 4 सपोर्टेड SSD है, जो इस पर लगने वाली है। इसके लिए हम एक CPU फ़ैन लिए हैं, जो हमने पहले से निकाल रखा है, और उसके लिए ये एक पावर सप्लाई है जो 550 वोल्ट का है।